कभी कभी हमें अपने पुत्र से भी हारना चाहिए। कभी कभी हमें अपने पुत्र से भी हारना चाहिए। जब पुत्र ऊंचा उठता है तो पिता का हृदय और नम्र हो जाता है। हाँ, मुझे अपने पुत्र से हारना है। हाँ, मुझे अपने पुत्र से हारना है। जीवन के इस मर्म को जीवन के इस मर्म को धीरे से समझना चाहिए। कभी कभी पिता को अपने ही पुत्र से हार जाना चाहिए। जीवन के इस मर्म को धीरे से समझना चाहिए। कभी कभी पिता को अपने ही पुत्र से हार जाना चाहिए। यह हार पराजय नहीं, यह प्रेम का उत्सव है। यह हार पराजय नहीं, ये प्रेम का उत्सव है। जहाँ पिता का अहम झुकता है, वहाँ पुत्र का भविष्य विकसित होता है। पिता जब पीछे हटता है पिता जब पीछे हटता है तो आगे बढ़ता है उसी का अंश। पुत्र की हर विजय में पुत्र की हर विजय में पिता का ही पसीना मुस्कुराता है। पिता का ही पसीना मुस्कुराता है। उसके कदमों की आहट में पिता का तप, त्याग, ज्ञान ही गूंजता है। उसके कदमों की आहट में पिता का तप, त्याग, ज्ञान ही गूंजता है। इसलिए पिता की हार में इसलिए पिता की हार में छिपा कोई दुख नहीं होता। यह तो वही दीप है जो स्वयं पिघलकर भी संसार को रोशन करता है। यह तो वही दीप है जो स्वयं पिघलकर भी संसार को रोशन करता है। और जब पुत्र ऊंचा उठता है तो पिता का हृदय नम्र हो जाता है। क्योंकि सच तो यही है, जहाँ पुत्र की प्रगति दिखती है वहीं पिता की सबसे बड़ी जीत छिपती है। सच तो यही है, जहाँ पुत्र की प्रगति दिखती है वहीं पिता की सबसे बड़ी जीत छिपती है। और इसी सत्य को जानकर